At the Indian Festival, I am with His Excellency, the High Commissioner of India to Canada, and I asked him exactly how he got to this port. ये एक लौती ऐसी कंट्री है जहाँ तक मेरा ख्याल है जहाँ पे प्लास्टिक के नोट चलते हैं, तो ये प्लास्टिक है। और अब बीएनबी से निकल के सीधा जा रहा हूँ मैं सिटी सेंटर की तरफ जहाँ पे हो रहा है इंडियन फेस्टिवल। और यहाँ पे चश्मा पहन के ही गाड़ी चलानी पड़ेगी क्योंकि अगर आंखें कमजोर हो तो बाय लॉ रिक्वायर्ड है कि जब आप ड्राइविंग सीट पे हो तो आपने अपना चश्मा या लेंसेज पहने हो। लाइसेंस के ऊपर लिखा होता है कि इनकी आंखें कमजोर हैं और अगर खुले ने पकड़ लिया बिना चश्मे के या बिना लेंसेज के तो चलान बहुत तगड़ा है। यहाँ ऑफिशियली तो स्पीड लिमिट है 100 किलोमीटर पर आवर बट 120 से नीचे यानी कि तकरीबन 118 तक चलान नहीं होता। और यहाँ पे पार्किंग की पहचान होती है ऐसे, ये जो खंबा है इस पे लिखा हुआ है कि 7 AM से 7 PM सिर्फ इस खंबे के इस तरफ। तो इस खंबे की ये जो लाइन है इससे आगे गाड़ी का आगे वाला पहिया नहीं जाना चाहिए और सिर्फ 1 घंटे के लिए गाड़ी खड़ी हो सकती है 7 AM to 7 PM। बट क्योंकि अब 6:30 हो गए हैं तो 7 बज चुके होंगे जब तक मैं फ्री होऊंगा, तो इसलिए तब तक मैं गाड़ी यहाँ पे आराम से सेफ खड़ी करके जा सकता हूँ। सिटी हॉल यहाँ से 2 मिनट की दूरी पे है और उसके उस तरफ इंडियन फंक्शन हो। और अब यहाँ इंडिया की तरह गाड़ी कहीं भी खड़ी कर देने की फ्रीडम नहीं है। और ये यहाँ का म्यूनिसिपैलिटी का ऑफिस यानी कि सिटी हॉल और सारे सिटी अफेयर्स यहीं पे मैनेज होते हैं। What we see in Ottawa is a microcosm of that tremendous diversity that exists in India. So today in the food stalls you can taste cuisines from 15 different regions of India. I think that is a wonderful celebration of our common humanity. और यहाँ पे खाना खाने के लिए बहुत लंबी लंबी लाइन। So I think the mayor is also here. Bang on time. Welcome. मामा श्री वॉलंटियर सेवा कर रहे हैं, बटर चिकन बनाया और अभी लाइव टीवी पे आए हैं। और यहाँ गेस्ट्स में मौजूद थे इंडियन हाई कमिश्नर, ऑटोवा के मेयर और कुछ एमपीज और एमएलएज। थैंक यू ऑल वेरी मच फॉर कमिंग टू योर सिटी हॉल टू सेलिब्रेट द ग्रेट कल्चर म्यूजिक डांस क्विजीन ऑफ इंडिया। मर्सी बुकू। Alright guys, so at the Indian Festival, I am with His Excellency, the High Commissioner of India to Canada, and I asked him exactly how he got to this post. So maybe if you could give me a small brief, sir. Yeah, thank you. Well, I am a professional diplomat. I belong to the Indian Foreign Service. I joined the Indian Foreign Service in 1986 through a competitive examination, and I've been a diplomat now, as you can see, for 33 years. Wow. So in the diplomatic life, you grow into various positions. You start off as a junior third secretary, then you become a second secretary, then you become a first secretary, then you become a counselor, then you become a minister, and then you become a high commissioner. Wow, that's a long journey. Yeah, so since when have you been serving as the high commissioner? So I've been high commissioner since the 27th of February 2017. Okay. So it's been just under a year and a half. Okay. And I'm loving every minute of it. Canada is such a vibrant place, and the relationship between India and Canada is a very historic one. Sure. It's a relationship based on shared values of democracy and pluralism and respect for diversity. And that's what I heard on the stage on your introductory And that's what speech. Makes the relationship a very special one, and it's made doubly special by the presence of a very vibrant 1.4 million strong Indian community. Wow, that's big, yeah. You know, and they are doing so well in all walks of life, Absolutely. Including in politics, where Absolutely. We have 21 members of parliament of Indian origin. Wow. Also, your viewers may not be aware that now we have 125,000 Indian students studying in Canada. 125,000. That's the second largest number after China. Mm-hmm. And if the growth continues the way it has over last year, by the end of this year, we may become the number one overseas student group in Canada. Wow, that's really so big. This tells you the connections are multiplying, connections are growing, deepening and broadening, and all of us have our own role to play in bringing these two countries closer to each other. Lovely. Perfect. Thank you so very much for your time, His Excellency. Thank you. इंडियन हाई कमिश्नर टू कनाडा और इन्होंने छोटा सा इंटरव्यू दे दिया, व्हिच इज वेरी नाइस। और यहाँ पे लोकल से बात करते करते मुझे इंग्लिश बोलने की इतनी हैबिट हो गई थी पिछले 15 दिनों में कि मुझे याद ही नहीं रहा कि मैं अपने अपनी कंट्री के हाई कमिश्नर से बात करूँ और मैंने इंग्लिश में बात कर ली। हुआ
पे ये जो नदी है ये है रीडू रिवर और इसके उस तरफ है कैटिन जहाँ पे फ्रेंच बोली जाती है क्योंकि वो क्यूबेक प्रोविंस है और इस तरफ है ऑटवा यानी ऑन्टारियो और यहाँ पे इंग्लिश बोली जाती है और ये पीछे पार्लियामेंट हिल है और वो है एक्चुअल पार्लियामेंट यानी कि यहाँ की लोकसभा और इस पर हर रात को समर्स में एक बहुत ही अमेजिंग लाइट शो होता है और पोर्टेबल कुर्सियां लेके चलते हुए इन लोगों के पीछे पीछे मैं भी पहुंचा पार्लियामेंट बिल्डिंग जहां पे दशहरा ग्राउंड जैसा माहौल था और फिर शुरू हुआ एक बड़ा ही हाईटेक किस्म का लाइट शो जो कि पूरे समर्स एवरी नाइट चलता है और यहाँ की और एक खास बात यह है कि जहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रही हो ये ऐसे उस एरिया को कवर कर देते हैं ताकि ये नहीं कि कंस्ट्रक्शन चल रही है तो कहीं भी रोड़ी ईंटें पड़ी रहे पेडेस्ट्रियंस के क्रॉस करने के लिए जगह हमेशा सेव होनी चाहिए और एक अमेजिंग हिस्ट्री लेसन के बाद अब मैं जा रहा हूँ वापस अपने BNB की तरफ गाड़ी उठा ली है और डाउनटाउन में पार्किंग का बड़ा क्लेश होता है बट किस्मत अच्छी थी मेरे को एक बढ़िया सा स्पॉट मिल गया था पार्किंग का एक तो लफड़ा ये है कि इनकी सड़कों पे ना तो खड्डे और ना ही हॉर्न और हाईवे पे नींद बहुत ज़्यादा आती है बट इन्होंने उसका एक इलाज बना रखा है बहुत बढ़िया कि अगर किसी को नींद आए और वो हल्का सा सोने लगे और उसका स्टीयरिंग थोड़ा सा भी हिल के गाड़ी अगर सड़क से बाहर जाती हो तो ऐसा कुछ होता है मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ थोड़ा रिस्की है बट ये इन्होंने सड़क खुरेद रखी है बॉर्डर पे तो अगर आप गलती से भी सो गए और साइड में जाने लगे तो ये आपकी नींद जरूर खोल देगा और मैं मुनीस बे पार्क और यहाँ पे बेसिकली लोगों ने आर्टिफिशियल बीच बना रखी है वैसे तो ये रिवर है इट्स नॉट अ सी और एन ओशन ऑफ सम काइंड और यहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं अपना आराम से सन बेदिंग करने बच्चे आते हैं और आज क्योंकि संडे है तो इसलिए खासा भीड़ ज़्यादा है यहाँ पे और यह है रिटल कनू जिसको कई लोग कनू ही बोलते हैं और ये रेंट कर सकते हैं यहाँ पे अराउंड 800 रुपये एक घंटे में और एक और चीज़ जो यहाँ की मेरे को काफ़ी पसंद है वो ये है कि यहाँ पे ड्राइव थ्रू वाले ATM होते हैं हमने मैकडोनल्ड से बर्गर शर्गर तो खाए हैं ड्राइव थ्रू पे बट ATM ड्राइव थ्रू पे मैंने कनाडा आके पहली बार देखा था बैठे बैठे इसमें डालेंगे ATM कार्ड गया और ऑटवा सिटी से सिर्फ 20 किलोमीटर बाहर निकल के कैटिनू की तरफ आके आप पहुंच जाते हैं कि बहुत ही बड़े बायो रिजर्व में नेचर के बीचों बीच जहाँ पे साइकिलिस्ट्स आते हैं साइकिलिंग करने हाइकिंग करने लोग आते हैं और जब बर्फ पड़ी होती है यहाँ पे तो लोग यहाँ पे स्कीइंग करने और क्रॉस कंट्री स्कीइंग करने के लिए आते हैं दिस इज अ ब्यूटीफुल प्लेस और यहाँ पे बहुत ही सुंदर लेक्स है जहाँ पे मैं अभी जा रहा हूँ एंड दिस इज प्रीटी मच विद इन द लैप ऑफ द नेचर और यहाँ पे एक दिन गाड़ी पार्क करने का जो खर्चा है वो है $12 पूरे दिन के लिए वैसे एक घंटे का आया तकरीबन $2 पर आवर और ये जो पीछे गाड़ी खड़ी है ये लोग बस जा रहे थे उन्होंने डे टिकट ली हुई है उन्होंने अपनी टिकट मेरे को दे दी और यहाँ पे टिकट ट्रांसफरेबल्स होती हैं क्योंकि इस पे नंबर नहीं होता पार्किंग की टिकट रखनी होती है डैशबोर्ड के ऊपर ताकि जब पार्किंग चेक करने वाला आए तो वो देख सके कि आपने वैलिड पार्किंग टिकट लेके पार्किंग पे करी हुई है बाय द वे यहाँ पे ऑटवा है और ये पूरा गैटिनू शहर है और अभी हम हैं यहाँ पे
और यहाँ मैं जा रहा हूँ लेक मीच, और यहाँ से यहाँ पहुँचने के लिए सिर्फ इतना रास्ता ही 9 किलोमीटर है। तो आप इस पूरे पार्क के साइज का अंदाजा लगा लो एक बार कितना बड़ा होगा। So I have Dora with me and she has been coming back from actually a hiking trail as you can see. So if you could tell me exactly how much time do you spend on hiking and how much have you just recently covered? Today I would say very moderate. About an hour and a bit. Okay. I belong to a hiking club. Wow. The Rideau Trail. Mm-hmm. I'm 79. Okay. And hope to continue. My mom is way younger than you and I can tell you she cannot even do half of what you did, especially on the hike. But I do quite a bit more than that. Twice a week. Mm-hmm. I swim a lot. Wow. Again along, if you continue. The Lake Meech, you mean? Yes, but that's not a beautiful the lake. First stop. Mm-hmm. The end. Yeah. I am originally from Austria. Ah, okay. So I did grow up with, you know, walking, hiking. Absolutely. And so this is the country famous for mountains. I spent quite a lot of time in Austria myself. Did you? Yes, yes. Where? I went to basically the capital region, and then for the hiking and everything, I went to Innsbruck and Salzburg. Yes, I spent a lot of time there. About 200 kilometers west of Innsbruck. What's the name of the city? It's Dornbirn, the garden city. And it's near the Lake of Constance. So is your primary language German? Yes. And as you're doing this travel blogging for a newspaper? Yes. The Indian travel community. I basically, I've just started travel blogging because the most important part is I do indulge with locals. I'm telling Indians that people outside of your country are also very friendly and very welcoming, and you can speak to them openly if you wish to. Yeah. So like we just did. So it's really interesting. All right. And thank you so very much, Dora. और ये हाइकिंग ट्रेल की शुरुआत, और यहाँ पे साइक्लिस्ट्स और पैदल चलने वाले लोग इकट्ठे निकलते हैं। और यह है लेक मीच जो कि ऑटोवा से तकरीबन 22 किलोमीटर दूर है, और 22 किलोमीटर यहाँ पे 15 मिनट में कवर हो जाते हैं बाय द वे। और पीछे जो आप लोग देख रहे हैं, ये लोग कर रहे हैं स्टैंड अप पेडलिंग यानी कि सब। और यहाँ पे लोग आते हैं अपना फुल रिलैक्स करने के लिए, वीकेंड्स पे स्विमिंग करने के लिए, सन बेथ करने के लिए और इन्जॉय करने के लिए। एक्सेलेंट समर का वेदर। और ये है यहाँ पे कनू ड्रॉप ऑफ पॉइंट, जहाँ पे लोग कनूई या कनू लेके आते हैं अपनी गाड़ियों की छत पे चढ़ा के और पानी में उतार देते हैं और निकल जाते हैं बोटिंग करने के लिए। यहाँ पे हर उम्र, शेप और साइज के लोग फुल मौज लेते हैं समर्स की। और यही जर्नी जारी रहेगी आगे के व्लॉग्स में। गैटिनो में 18 साल की उम्र में दारू पीने अलाउड है, जबकि ओंटारियो में नदी की उस तरफ 19 साल की उम्र चाहिए कम से कम शराब पीने के लिए। तो सारे कॉलेज स्टूडेंट्स यहीं पे आते हैं। अंदर चलते हैं और देखते हैं कि क्या क्या है वेज खाने में और इंडियन सेक्शन में। और यहाँ पे ये 129 में मिल रही है ताज़ा चपातियाँ, बेसिकली 20 सेंट की एक यानी कि 10 रुपए की एक है। एंड गाइस, अभी ये मेरा दूसरा ही व्लॉग है, सो प्लीज मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये कैसा लगा और इसमें आप क्या क्या चेंजेस चाहेंगे। एंड इफ यू लाइक द वीडियो, डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, एंड फॉर मोर वीडियोस टैप द सब्सक्राइब बटन एंड द बेल।